अरे वाह, ये चुस्की तो बड़ी मजेदार थी। खत्म हो गई, अब फेंक देता हूँ। अरे वाह, आज तो दादाजी को खाने का इंतजाम हो गया। अरे भाई देख, वो बूढ़ा उधर वाली चुस्की पी रहा है। दादा, आप ये मत पीना, मैं आपके लिए नई लेकर आता हूँ। लो दादा, ये वाली आपके लिए। एक अगर आपको भी दादाजी की मदद करना है तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब जरूर कर दो, ताकि दादाजी को भी कुछ खाने को मिल सके।